राम राम दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने सुमन कश्यप चैनल पर। आज हम बनाएंगे सर्दी खांसी और फ्लू में तुरंत राहत देने वाली अदरक की कैंडी। इसके अलावा इसे माउथ फ्रेशनर के तौर पे भी आप इसका उपयोग कर सकते हैं। जो बच्चे अदरक के टेस्ट को लेकर मुंह बनाते हैं ना, वो भी मज़े से इसे खाएंगे। आप इसे चीनी से भी बना सकते हैं, पर हमने इसे गुड़ के साथ बनाया है, जिससे गुड़ के भी फायदे आपको मिल सके। तो शुरू करते हैं अपनी अदरक की कैंडी। मैंने 200 ग्राम के करीब अदरक ली है। आप देख रहे हैं ये गाढ़े रंग की अदरक है, ये वो चूने वाली अदरक नहीं है। तो आप इसी तरह की अदरक लीजिएगा। इनको हम छीलेंगे। अदरक को छीलने का तरीका भी एक होता है। एक चम्मच लेंगे और उसको इस तरह से करेंगे। इसका फ़ायदा ये होता है कि कोने कोने में से भी अदरक हमारी अच्छी तरह से छिल जाती है। इस तरह से हम सारी अदरक को छील लेंगे और इसके मोटे मोटे टुकड़े कर लेंगे। हमने सारी अदरक को छील लिया है और इसके स्लाइस करके इसको और मोटे टुकड़ों में काट लिया है। सारी अदरक को हम इसी तरह से मोटे टुकड़ों में काट लेंगे। और ये जो छिलके हैं ना, इसलिए भी मैं आपको टिप दे रही हूँ क्योंकि हमने अदरक को पहले ही धो लिया था। तो ये छिलके हम एक डब्बी में भर के फ्रिज में रख सकते हैं। तो जब भी चाय बनाए ना, तो इस छिलकों का यूज़ कर लीजिए। ये अदरक से भी ज़्यादा अच्छा फ्लेवर आपकी चाय को देंगे। और इसके बाद हम मिक्सी में इसको डाल के एक फाइन पेस्ट बनाएंगे। मैंने सारी अदरक को मिक्सी में डाल दिया है। अब इसे हम स्मूथ पेस्ट बनाएंगे। कोशिश करेंगे कि बिल्कुल पानी ना डले, लेकिन अगर आपको ज़रूरत पड़े तो बहुत कम पानी के इस्तेमाल के साथ आप इसका एक फ़ाइन पेस्ट बनाइए। मैंने अदरक का फ़ाइन पेस्ट बना लिया है और इस पेस्ट को बनाने के लिए मुझे ये वाली जो चम्मच है, मैंने एक पानी भरकर इस्तेमाल की है। आप देखते हैं बहुत फ़ाइन पेस्ट बन गया है। हमें ऐसा ही चाहिए। आप जितना कम पानी के इस्तेमाल से पेस्ट बना सकें उतना कम पानी डालिए। पास से भी दिखा रही हूँ, हमें बिल्कुल ऐसा पेस्ट चाहिए। अदरक कैंडी बनाने के लिए मैंने 500 ग्राम गुड़ लिया है। इसको गुड़ को तोड़ लिया है कपड़े में बांधकर। 200 ग्राम के करीब ये मैंने अदरक का पेस्ट लिया है और इसे 1 चम्मच पानी की सहायता से मैंने स्मूथ पेस्ट बनाया था। 1 चम्मच 1 टीस्पून काली मिर्च का पाउडर है, 1 टीस्पून काला नमक है, 1 टीस्पून ही चाट मसाला है और 1 टीस्पून देसी घी है। शुरू करते हैं अपनी अदरक कैंडी की रेसिपी। सबसे पहले पैन को गैस के ऊपर रख दिया है, गैस ऑन कर दिया है और ये 1 टीस्पून जो ये हमने देसी घी है, इसको हमने पैन में डाल दिया है। देसी घी अच्छी तरह से मेल्ट हो गया है और अब इसमें मैं डालूंगी अपना स्मूथ अदरक का पेस्ट। ये मेल्ट हो गया था और इसमें हमने अदरक का पेस्ट डाल दिया है और अब इसे हम इसका पानी सूखने तक इसको भूनेंगे देसी घी में। लो टू मीडियम फ्लेम पर हम इसे भूनेंगे। गैस की फ्लेम लो टू मीडियम रहेगी। ये 3 से 4 मिनट में अच्छी तरह से भुन जाएगा अदरक का स्मूथ पेस्ट। अदरक का पेस्ट गाढ़ा हो गया है, इसका सारा पानी सूख गया अदरक का। और अब मैं डालने जा रही हूँ 500 ग्राम गुड़। इसमें डालूंगी और गुड़ को मेल्ट करेंगे। गुड़ के मेल्ट होने तक हम फ्लेम मीडियम रखेंगे और उसके बाद लो कर लेंगे। जैसे ही हमारा गुड़ मेल्ट हो जाता है, इसकी फ्लेम हम लो कर देंगे। गुड़ अच्छी तरह से मेल्ट हो गया है और इस स्टेज पे मैं डालने जा रही हूँ 1 टीस्पून काला नमक, 1 टीस्पून काली मिर्च
और 1 टीस्पून चाट मसाला। इन सबको मैं अच्छी तरह से मिलाऊंगी। गैस की फ्लेम अब मैंने लो कर दी है। हमारा गुड़ कैंडी बनाने की सिचुएशन में पहुंचा है नहीं, इसके लिए अब हम एक टेस्ट करेंगे। मैं आपको 2 तरीके से बताऊंगी। हमने इसको पलटे में ले लिया है मिक्सचर को, और इसको ठंडा होने देंगे थोड़ा सा, जितना कि हमारे हाथ पे लगे तो गर्म ना लगे हमें। ये ठंडा हो गया है थोड़ा सा, इसको हम हाथ से टच करेंगे तो अब ये एक तार की चाशनी हमारी अभी पूरी तरह से बननी नहीं शुरू हुई है। आप ये देख रहे हैं, मैं आपको पास से दिखाती हूँ, ऐसे करके दिखाऊंगी। तो एक तार की चाशनी अभी पूरी तरह से बन नहीं, टूट रही है। तो इसमें अभी 1 मिनट और लगेगा। इसका टेस्ट एक और ऐसा भी कर सकते हैं हमने एक पानी का बाउल लिया है और इसमें हम थोड़ा सा अपना मिक्सचर डालेंगे। आप ये देख रहे हैं, इसको हम ऐसे करेंगे तो ये अभी प्रॉपर इकट्ठा नहीं हो रहा है, ये फैल रहा है और चिपचिपाहट है। तो इसका मतलब ये बाइंड होने की सिचुएशन में नहीं आया है। हम इस मिक्सचर को 1 मिनट बाद डालेंगे तो ये बिल्कुल, ये जिस भी शेप में हम इसे रखेंगे आराम से लड्डू बन सकेंगे। अभी हम इसे देख रहे हैं तो हाथ में हमारी चिपचिपाहट आ रही है और ये प्रॉपर बोल की शेप नहीं ले रहा है। तो इसको 1 मिनट और पकाएंगे। हमारा मिक्सचर गाढ़ा हो चुका है और मैंने अपनी गैस बंद कर दी है। अब मैं फिर से बोला टेस्ट करूँगी कि ये बाइंड होने की सिचुएशन में मिक्सर पहुंचा है या नहीं। तो वही मैंने इसका एक टेस्ट और भी आप कर सकते हैं। ये जो पलटा है ना, इस पर आप लगा रहे हैं तो मिक्सर इस पर फोल्ड हो रहा है, लग रहा है, मतलब कोटिंग हो रही है मिक्सचर की। तो मैं इसमें डाल के देखूंगी अब दोबारा से। अब आप देख रहे हैं ये बाइंड हो रहा है। अब इसको उठा रही हूँ मैं, चिपक नहीं रहा है और मैं जिस भी सिचुएशन में लेके जा रही हूँ इसको, ये आराम से बॉल की सिचुएशन में आ रहा है, फैल नहीं रहा है, ये पानी में बिखर नहीं रहा है। तो इस स्टेज पर हमारी कैंडी का बिल्कुल सही है मिक्सर। और अब इससे ज़्यादा गाढ़ी करेंगे तो कैंडी बहुत हार्ड बन जाएगी। तो बस हमें यही टेस्ट करना है। गैस बंद कर दी है। हमने चॉपिंग बोर्ड लिया है और उसके ऊपर बटर पेपर रख दिया है और इसी पर ही हम अपनी जो कैंडी का मिक्सचर है 1-1 चम्मच रखेंगे। ये अपने आप ही शेप ले लेगा। थोड़ी थोड़ी दूरी पर हम कैंडी का मिक्सचर रखते चले जाएंगे। थोड़ी थोड़ी दूरी पर हम, बहुत ही छोटी चम्मच से मैं ये बना रही हूँ और ये अपने आप ही राउंड शेप ले रही है। ये काम आपको थोड़ा सा जल्दी करना पड़ेगा क्योंकि हमारा मिक्सचर जमने की स्थिति में है। जब हमारी कैंडी थोड़ी सी ठंडी हो जाए, हमने सारी कैंडी बना ली है, तो हम ये पाउडर शुगर है, चीनी को मैंने पीस लिया है मिक्सी में और इसको हम थोड़ा थोड़ा इसके ऊपर स्प्रिंकल करेंगे। देखने में ये लुक बहुत अच्छा आएगा। पूरी कैंडी पर हम ये स्प्रिंकल करेंगे। हमारी अदरक की कैंडी बिल्कुल तैयार है। जिंजर कैंडी एक ऐसी कैंडी होती है जो टेस्ट के साथ साथ अपने औषधीय गुणों के कारण भी जानी जाती है। विंटर में जब अदरक सस्ती होती है तो आप इन्हें कैंडी के रूप में बनाकर लंबे समय तक स्टोर कर सकते हैं। इसे आप अच्छी तरह से ठंडा करके एयर टाइट कंटेनर में भरकर 3 महीने तक के लिए स्टोर कर सकते हैं और ये बहुत ही आसानी से बन सकती है। आप इसे घर पे बहुत आसानी से बना सकते हैं
और ये कफ सिरप के रूप में आप इसे बच्चों और बड़ों को कफ सिरप के सब्स्टिट्यूट के रूप में भी आप इसे दे सकते हैं। तो अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगे तो इसको लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। थैंक यू गाइस।